फ्लैमिंगो बर्ड को आप अपने स्क्रीन पे एक बार देखो। ये जो बर्ड है ना, ये काफी धांसू बर्ड है। ये पता है ये फ्रेश वाटर में तो रहते ही हैं, बट अगर बॉइलिंग मतलब पूरा 100 डिग्री से ऊपर बॉइलिंग लेवल का अगर पानी भी रख दिया जाए उतना टेम्परेचर का, तब भी वो लोग इस टेम्परेचर का भी पानी पी सकते हैं और जिंदा रह सकते हैं। और समुद्र का पानी भी पी सकते हैं ये लोग, क्योंकि एक्सेस सॉल्ट जो होता है वो उनके बॉडी का एक सिस्टम निकाल देता है। फ्लेमिंगोस काफी इंटरेस्टिंग जीव है और ये बहुत सारे पॉइजनस गैसेस के कंडीशन में भी रह जाते हैं, केपेबल है मतलब। और अगर बर्फ जम गई इनके पैरों के चारों तरफ तो ये मस्त उसी तालाब में ऐसे सो जाते हैं और सुबह में जब धूप उगती है, बर्फ पिघलती है, तब थग लाइफ की तरह उठ के चलते हैं अपने काम पे, उड़ने के काम पे।